सिंपल लाइए हार्स अभी मेरी साथ है कि नहीं है ये तुमको सोच रहा है तो अल्टरनेटिव सर स्पाइडर अटैक था ये तरफ हिंदुस्तान नहीं झुकता पता लगा ना बता वो देख रहे ना साहब ये अब सांस लो पहले से आवाज मत करो मुंह खोल के सांस लो और पहले से आवाज मत करना रिफ्लेक्शन आ रहा है रिफ्लेक्शन हम गौर से देखते हैं जैसा क्या करने का अभी देखो उधर रिफ्लेक्शन तो नहीं आवाज तो आ रही है फिर बाबा उसने ना इधर से इसीलिए उसको रुकवा रहे थे कैसे नहीं कि दोनों फेस में काहे आ रही है जनरली स्टार्टर एक ही फेस में आती है कम केस में दोनों नहीं खड़े होकर साथ आ रहे